بسم الله الرحمن الرحيم يا ہن ایک اصلاحی بات ہے حضرت مولا علی شہنشاہ ولایت فرماندے ہیں کہ بھئی چار مقامات اُتے چار چیزاں نو قابو وچ رکھو یعنی چار ایسے مقام نے چار ایسیاں جگہاں کہ تساں چار چیزاں نو کنٹرول وچ رکھو قابو وچ رکھو مولا پہلی شے مولا علی شہنشاہ ولایت آندے نے سب تو پہلا مقام جدو اللہ دی عبادت کرو نا اودوں اپنے دل نو قابو وچ رکھو میں پھر ایک واری عرض کردا یہی میری تقریر ہے جدو چار مقامات مک گئے تے میری تقریر مک جانی ہے پہلا مقام جدو اللہ دی عبادت کر رہے ہو اللہ دی بارگاہ وچ حاضری ہوے عبادت خدا کر رہے ہو مولا علی شہنشاہ ولایت آن دن کہ اس وقت پہلا نمبر اپنے دل نو کنٹرول وچ رکھو اپنے دل نو قابو وچ رکھو اے میرا ذاتی تجربہ ہے جدو میں گل کراں گا ڈھیر سارے سجنا دا تجربہ سامنے آ جائے گا عبادت جدو بھی اسی کرنے ہاں مثلا نماز اسا پڑھ رہے ہاں تے بھولیاں گلاں ذہن وچ آ جاندیاں کئی واری نماز دا موقع ایسا بنیا کہ نماز نیتی ہے تے جڑیاں گلاں کوئی سال پہلے بھل گیا سی ذہن چ آ گئیاں بعض دفعہ پیڑے پیڑے خیال آ جاندے نے بعض دفعہ ایسیاں باتاں ذہن وچ آ جاندیاں کہ بندہ حیران ہو جاندا ہے یار اللہ دی عبادت پیا کرنا تے انج دیاں گلاں میرے ذہن چ آ گئیاں مولا علی شہنشاہ ولایت فرماندے کہ جدوں تو عبادت کر اپنے دل نو قابو وچ رکھ اینوں کنٹرول وچ رکھ اساں عبادت کر رہے ہاں نماز پڑھ رہے ہاں اللہ اللہ کر رہے ہاں تے ساڈے ذہن وچ بھولیاں گلاں او باتاں جڑیاں ذہن وچوں نکل گئیاں سن او کئی واری ایسا موقع آندا ہے کہ نماز دی حالت وچ بندے دے ذہن وچ آ جاندیاں ایتھے ٹھہر کے ایک گل سننا تے پھر اگے ٹرنے ہاں ایک بندہ ایک مرشد کامل دا مرید سی ਭੈੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਅਕੀਦਾ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਅਕੀਦਾ ਦਰੁਸਤ ਨਾ ਰਿਹਾ ਚੰਗੇ ਦੋਸਤਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਬਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਅੱਛਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਬੇ ਆਂਦੇ ਸਨ ਯਾਰ ਫਲਾਣਾ ਬੰਦਾ ਕੈਸਾ ਆਖੇ ਜੀ ਉਹਦੇ ਬੇਲੀ ਵੇਖੋ ਬੰਦਾ ਕੈਸਾ ਯਾਰ ਵੇਖੋ ਯਾਨੀ ਉਹਦਾ ਚੰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਜਰਾਨਾ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦਾ ਚੰਗਾ ਹੈ ਭੈੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦਾ ਭੈੜਾ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਬਾਬੇ ਉਮਰ ਰਸ਼ੀਦਾ ਬਾਬੇ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਦੋਸਤਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਸਨ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਪਵੋ ਸ਼ਰਾਬ ਨਾ ਵੀ ਪੀਓ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਾਨੀ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਪਵੋ ਬੁਰਾਈ ਨਾ ਵੀ ਕਰੋ ਤੇ ਜ਼ਾਨੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਭੈੜੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਪਵੋਗੇ ਤੇ ਬੁਰੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਵੋਗੇ ਅੱਛੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਪਵੋਗੇ ਅੱਛੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਨੇਕਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਆਵੇਗਾ ਦੋਸਤ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਬਣਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵੰਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਜੇ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ 30 ਸਿਪਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦੇ ਸਜਣਾ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾ ਖੋਲਿਆ ਕਰੋ ਓਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਰੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਅਜ਼ਮਤ ਨੂੰ ਕੌਣ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਕਾਮਲ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਭੈੜੇ ਜਰਾਨੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਬੰਦਾ ਉਸ ਕਾਮਲ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਗਿਆ ਤੇ ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਸਾਈਂ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰੀਦ ਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸਾਂ ਤੇ ਭੈੜੇ ਭੈੜੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਮੈਂ ਅਕੀਦਾ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀਰ ਪੇਸ਼ਵਾ ਮੰਨਣਾ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਭੈੜਾ ਖਿਆਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਦਰੁਸਤ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹੋਣ ਅੱਲਾ ਦੇ ਉਸ ਨੇਕ ਤੇ ਮਕਬੂਲ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰੂਹਾਨੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਮੁਰੀਦ ਸੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਤੈਨੂੰ ਭੈੜੇ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਤੂੰ ਬਦ ਅਕੀਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਭੈੜੇ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਹੈ ਕਿ ਅਕੀਦਾ ਸਾਡਾ ਹੀ ਸੱਚਾ ਸੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਵਜ੍ਹਾ
फरमाया जो साडा मुरीद से तू नमाज पढ़ता से भैड़े ख्याल आते सन। असल गल है चोर सन उथे लाता जिथे माल हो वे। हायो मेरे रब्बा। फिर सुनो जी, मैं फिर सारे दोस्तों को तवज्जो की दावत दिना, जरा गौर नाल गल्लां सुन लो, तुहाडी मेहरबानी है। किसे उठना है तो फिर एक बारी मेहरबानी करे उठ जाए इको बारी, बाकी फिर बैठे रहो। मैं फिर अर्ज पिया करना हजरात, फरमाया जिस वक्त तू साडा मुरीद से तेरे विच दौलत ईमान सी, चोर उत्थे सन लांदा जिथे माल दा शक होवे, शैतान भी उत्थे हमला करदा जिथे ईमान होवे। फरमाया जदों साडी नाल तेरी अकीदत सी, जदों मसल के हक्का उत्ते तू कायमो दायम से, उदों नमाज पढ़ते से भैड़े ख्याल तां आंदे सन, तेरे विच दौलत ईमान सी, ते जिदण दा तू साडा अकीदा छड गया तेरे विच ईमान रहा ही कोई नहीं, ते शैतान नूं सन लाण दी लोड़ कीड़ी जे। कोशिश करो कि इबादत करो ते अपने दिल नूं काबू विच रखो, कोशिश करो अल्लाह की इबादत करो तो अपने दिल नूं कंट्रोल विच रखो, अपने दिल नूं काबू विच रखो। बंदे भी एक शह वेंदे ने ते सोना अल्लाह भी करम नवाजी फरमांदा है। मसलन मेरे कपड़िया ते दाग लग जाए, मेरे कपड़े मैले होण, मेरे कपड़िया ते पलीती लग जाए, तो फिर बंदे नफरत कर देन। बंदे आंदे ने सूफी होरां नूं जरा पिछे करो बई, करैंद आंदी है कपड़े साफ नहीं। जिवें बंदे दे कपड़े साफ ना होण ते बंदे करीब नहीं ना बिठांदे, अल्लाह भी चाहता है कि मेरे बंदे दा दिल पाक ते साफ होवे, तां मुहम्मद दा रब बहुता राजी हुंदा है। ये गल जिहड़ी मैं कर रहा जनाब दे समझ मुबारक च आ रही है। अच्छा जी, पहला नंबर किथे मकाम नूं काबू रखना है, अल्लाह की इबादत करो ते अपने दिल नूं, यानी नमाज पढ़ो ते कोशिश करो कि अपने दिल नूं काबू विच रखो। नमाज पढ़ो ते दिल नूं इस गल नूं जरा रड़का के आखो, बच्चे ना बोलन बाकी सारे मेहरबानी करन, नमाज पढ़ो ते दिल नूं। हजे भी चंद सज्जन नहीं बोले, जदों सारे बोलणगे उदों मैं गल अगली करांगा। नमाज पढ़ो ते बोलो दिल नूं, ढेर सारे बंदे ऐसे न अल्लाह दे जिहड़े ईद वाली पढ़दे ने। मैं ना आसान वास्ते गल की है, ना मेरी तबीयत है, ना मेरा दिल चाहता है कि मस्जिद के अंदर तुसी हसो। मैं आना ढेर सारे ऐसे बंदे न जेड़े सिर्फ ईद वाली पढ़ते हैं, ढेर सारे ऐसे बंदे न जिदन जनाजा निकलता है उस दिन भी कोई गवाही देने वाला नहीं होंदा कि बंदा मैं नमाज पढ़ता वेखे है। यह निहायत बदबख्ती है। कम से कम जो जनाजा निकले उस दिन ते बंदे गवाही देने वाले होन के यार भावें जैसा सी इस बंदे नूं मैं मसीते वरदा निकलदा वेखे है, अगर तेरी गवाही हो गई ते मुहम्मद दा रब तेरे ते राजी यकीनन हो जाएगा इंशाल्लाह। अगले दिन एक नौजवान ने हद कर दिती, मैं तकरीर की तबलीग नमाज की कीती, जो बैठक च बैठे तो मैनू उन्हें इरशाद फरमाया, उन्हें आख्या मुलाजम हुसैन नमाज किसका दिल चाहता बंदा ना पढ़े, लेकिन नमाज ना पढ़न की एक मजबूरी है जी तुसी मौलवी हजरात समझते नहीं। मैं जी वह कही अगे तुसी ते तकरीर करते हो, लंगर शरीफ सरकार दे सदके तुहानू लभ जांदा है, कई कई तुहाडे सूट हुंदे ने, कपड़े हुंदे ने, कई कई जोड़े, साडा इक्को ही जोड़ा हुंदा है, ते फिर वह कम काज के अंदर बाद दफा नपाक भी हो जाता है। पलीत कपड़िया नाल नमाज किवें पढ़ लईए, कपड़ा पाक नहीं रहिंदा। मैं उन्हें नौजवानों की बारगाह च अपील करना जिहड़े आंदे ने कपड़ा पाक नहीं रहिंदा, मैं आना परों पंचायत के मुताबिक भी तू तनाई च मेरे नाल गल करें हौसले नाल, ते मैं हौसले नाल उस गल का जवाब देंगा इंशाला। नबी दे गुलाम का कपड़ा पलीत हो ही नहीं सकता। दलील मेरे अल जरा वेखना, जिदन असा वड़ेवा लिया सी जिन्हों कुछ बंदे पेवा भी आते हैं, उदन पाक सी या पलीत? बई जदों बाजार विचों असा कपाह का बीज लैके आए सौ पाक सी,
ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਵਿੱਚ ਦੱਬਿਆ ਤੇ ਉਹ ਪਾਕ ਸੀ। ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਬੂਟਾ ਉੱਗਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਬੂਟੇ ਨੂੰ ਟਿੰਡਾ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਟਿੰਡੇ ਨੂੰ ਕਪਾਹ ਲੱਗੀ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਫਿਰ ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਉਸ ਕਪਾਹ ਨੂੰ ਚੁਗ ਲਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਉਹ ਕਪਾਹ ਕਾਰਖਾਨੇ ਤੇ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਧਾਗਾ ਬਣਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਉਸ ਧਾਗੇ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਬਣਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਕੱਪੜਾ ਅਸਾਂ ਜਾ ਕੇ ਖਰੀਦਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਖਰੀਦਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਰਜ਼ੀ ਕੋਲ ਗਿਆ ਤੇ ਪਾਕ ਸੀ, ਜਿੱਦਣ ਦਰਜ਼ੀ ਨੇ ਫਿਰ ਸੀ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪਾਇਆ, ਉਦਣ ਪਲੀਤ ਸੀ। ਮਲੂਮ ਹੋਇਆ ਕੱਪੜੇ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਤੇਰੀ ਨੀਅਤ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਹੈ। ਬਈ ਅਗਰ ਇਹ ਪਲੀਤ ਹੋਣਾ ਸੀ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਿੱਛੇ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਲੀਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਤੇਰੇ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਪਲੀਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਦਲੀਲ ਦਿਆ ਕਰਨਾ ਕਿ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਕੁੱਤਾ ਡਿੱਗ ਪਵੇ, ਸਾਰੇ ਖੂਹ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਕੁੱਤਾ ਨਾ ਕੱਢੋ ਤੇ ਖੂਹ ਪਾਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਿਸੇ ਕਾਮਲ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵਾਲਾ ਕੁੱਤਾ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਾਕ ਤੇ ਸਾਫ ਕਰ, ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਜਿਸਮ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਪਲੀਤ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੋਲੋ, ਇੱਕ। ਮੈਂ ਅਸਲ ਹੁਣ ਮਾਹੌਲ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਬੱਚੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਬਾਬੇ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ, ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਤਕਰੀਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਠੀਕ ਸਾਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹ ਗਲਤ ਕਰਦਾ ਸਾਂ, ਠੀਕ ਸਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਇਹ ਵੇ ਵੀ ਚਲੋ ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਜੋ ਹੋਏ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ ਦੀਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਕਿ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ, ਬਈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਣਾ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪ ਬਹਿ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਉਣਾ, ਅਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋਏ। ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕੀ ਫਰਕ ਹੋਇਆ? ਇਹ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੰਡ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਜਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਪ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਸਲਨ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਹਜ਼ਰਾਤ ਅੱਜ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰੇ ਪਾਕ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਮਹਿਫਲੇ ਮਿਲਾਦ ਹੋਵੇਗੀ, ਬਾਬੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਖੇਲਦੇ ਖੇਲਦੇ ਆਪੇ ਆ ਗਏ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆਮ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਖੜੀ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ? ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਜਨਾਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਲਵਾਂ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਲਓ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਵੀ ਸਮਝ ਲਓ ਅਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਤੱਕ। ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਖੇਲ ਰਹੇ ਸਨ ਗਲੀ ਵਿੱਚ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੱਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਮੀਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਗੋਲੀਆਂ ਖੇਲਦੇ ਖੇਲਦੇ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਵੁਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਜਿਹੜੇ ਆਪੇ ਆਏ ਨੇ ਫਿਰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਆਪ ਆਏ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਬੱਚੇ ਛੋਟਿਆਂ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨਾ, ਪਹਿਲੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਬੂਟੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਹੈ, ਝਟਕਾ ਬੰਦਾ ਅਤੇ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਬੂਟੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਤਿੱਬਤ ਕਰੀਮ ਵੀ ਮਾਂ ਨੇ ਲਾ ਦਿੱਤੀ, ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਪਵਾ ਦਿੱਤੇ, 4 ਘੰਟੇ ਵੀ ਅੱਬੇ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹ ਬੱਚਾ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਸ਼ਰਾਰਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਮਿਹਨਤ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇਂਗਾ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਕੱਲ੍ਹ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲਿਆ ਜਾਏ, ਤੇ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਪਕੜ ਕੇ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਪਹਿਲਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ, ਹੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਉੱਚੀ ਆਖੋ, ਕਾਬੂ 'ਚ ਰੱਖੋ, ਨੰਬਰ 1 ਅਤੇ ਨੰਬਰ 2।
मौला अली शहनशाह विलायत फरमाते हैं कि अगर तेनू गल करन दा मौका नसीब होवे, कोई बंदा तेनू आखे भी कोई गल बात कर, तेनू महफल दे अंदर चार बंदियां दे अंदर घर दे अंदर महल्ले दे अंदर बाजार दे अंदर यारां दोस्तां दे अंदर परो पंचायत विच कोई बंदा आखे ला भी गल कर। सरकार फरमाते हैं मैं अली होके हुक्म पिया दिना जदों गल करन दा तैनू मौका मिले तो फिर अपनी जुबान नू भी काबू विच रखो। ये गल नू एक बारी मैं फिर सुनाना तो फिर अगे चलने आ। अजीजा निगरामी, तेरे ते मेरे प्यारे पैगंबर सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा पाक वीर हैदरे करार साडा मुसलमाना दा चौथा खलीफा पाक अली मुर्शद अली फरमाउंदे ने कि मेरे मनन वालेओ चार मकामात उत्ते चार चीज़ां नू काबू विच रखो। या अली केड़ा केड़ा मकाम? फरमाया सब तो पहले जदों अल्लाह दी इबादत करो अपने दिल नू काबू दे अंदर रखो, कोशिश करो कि अपने दिल दे उत्ते नज़र रखो, तेनू काबू विच रखो, तेरे दिल दे अंदर गैर दा ख्याल ना आवे, तेरा दिल जेड़ा है रब दी इबादत दी तरफ रवे, अपने रब दी तरफ मुतवज्जे रवे, मुसलमान नू अपने दिल नू काबू विच रखो। दूसरा नंबर सरकार ने फरमाया जदों तेनू गल करन दा मौका नसीब हो जाए, कोई बंदा आखे जी कोई गल करो तेनू बात दा मौका नसीब हो जाए, जो तेरे दिल विच आया जो मूँह विच आया जो जुबान विच आया हर गल नू मूँह विचों कढ़ी ना रखी। ना ना, फरमाया जदों गल करन दा मौका नसीब होवे फिर अपनी जुबान नू काबू च रखो। तो जो है सारे दोस्तों की कि नहीं, ये भाई शकील ने काफ़ी सारे होर भी महफलों से जाना है, परौने आए न, कल भी सारा दिन यदा सिलसिला ऐसा है, मेहमान परौना एक लंबा चारा काम है। मैं चाहना कि भी थोड़े टाइम विच मैं बहुत गल्लां करा ते तुसी दनाब बन के सुनो ते सियाने बन के सुनो। मैं गल्लां बच्चियां वालियां कर नहीं रहा ते तुसी बच्चे बन के सुनो ना। हजूर मुनाजरे इस्लाम ना बैठे होंगे तो फिर तुहानू तकरीर किसी होर रंगे सुनानी सी। मैं जिवें गल पिया सुनाना तवज्जो नाल सुनो ते गौर नाल सुनो ते सज्जे खब्बे भी ना वेखो, भांडे जरा सीधे रखो। वैसे भी पहली गल है कि इबादत करो ते दिल नू काबू विच रखो। भांडा सीधा होवे ते तां विच अल्लाह दी रहमत पैंदी है। बंदे दा भांडा बर्तन सीधा होना चाहिए। सारा दिन बंदा नलका गेड़दा रहे ते जे मूँह घड़े का टूटी आली ना हो ते भरेगा की? तुसी इधर टूटी छड़ लो ते थले लोटा न रख लो ते लोटे का मूँह ही टूटी आल ना हो ते की भरेगा? इस वास्ते महफल में हर आन वाला बंदा कुछ हासिल करके नहीं जाता। कई बंदे महफल में आते हैं तो चले जाते हैं वेले, कई बंदे महफल में आके हर शह लै जाते हैं, उस्ताद के सामने सारी क्लास बैठी होंगी है, लेकिन इम्तिहान में नंबर उसे दे चंगे होंगे जेड़े उस्ताद का सबक तवज्जो नाल सुनता है। मैं चाहना तवज्जो नाल बात सुनो, मैं उस हस्ती की बात पिया करना जिन्हें डायरेक्ट इलम ज़हरा दे बाबे की बारगाह में बह के हासिल किया है। अजीजा ने गिरामी सुनो, मुसलमानों तेरे ते मेरे प्यारे पैगंबर सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे आशको हजूर दे गुलामों, पहला नंबर जदो इबादत करो अपने दिल नू काबू विच रखो, दूसरा नंबर तेनू गल करन दा मौका मिल जाए जदो गुफ्तगू दा मौका मिल जाए फरमाया फिर अपनी जुबान नू। मैं इस मौजू दे उत्ते ढेर सारिया गल्लां अपने झटके अंदाज विच करदा रहिना, अज सिर्फ एक इशारा करके अगे गुजर जाऊंगा। ढेर सारे जिहड़े सियापे न आ ढेर सारिया जड़िया परेशानियां न आ बंदे दी जिंदगी विच उह जुबान दा गलत इस्तेमाल करन दी वजह नाल ने। मैं फिर एक बार अर्ज करदा, तुसी ते अच्छे बंदे हो, तुसी ते उह जुबान नू काबू करके बैठे हो ना, मैं तुहाडे ते बड़ा राजी हाँ। तुसी सिर्फ जुबान काबू नहीं कीती, ढेर सारिया जावां काबू करके बैठे हो, कमाल दर्जे दे बंदे हो। मैं आना भी ढेर सारिया जड़िया परेशानियां ढेर सारे जड़े अजाब ने आ बंदे दी जिंदगी उत्ते ढेर सारे सियापे न यह जुबान दे गलत इस्तेमाल की वजह नाल ने। इहदे उत्ते मैं वासफ अली वासफ सरकार दा एक फरमान सुनाया करना, अज भी सुनाना। वासफ साहब फरमाते हैं कि जुबान विच हड्डी कोई नहीं, लेकिन यह हड्डियां तुड़ा दिंदी है।
हाय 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 देखो ना सारे बंदे कैसी गल की है। फरमाते हैं जुबान में हड्डी नहीं लेकिन अगर यदा गलत इस्तेमाल कर लो ये हड्डियां तुड़ा दें बंदे दिया। इस वास्ते मौला अली शहनशाह विलायत आंदन जो तेन गल करन दा मौका मिले जो तेन गुफ्तगू का मौका मिले तो अपनी जुबान नू काबू विच रख। एक मुर्शद दी बारगाह दे अंदर एक बीबी चली गई। मुर्शद कामल सी डब खड़ब्बा नहीं सी दो नंबर नहीं सी साहबे हाल सी वाकया तानी रूहानी बाबा सी जिवें बाबे होने चाहिए। एक बीबी उहदे कोल चली गई कहन लगी बाबा जी मैं परेशान हाँ तुहाडी बारगाह विच आई हाँ मैनू कोई तवीद लिख दिओ मेरी सस मेरे नाल लड़दी बड़ी है। मैं एक बारी फिर अर्ज करदा दोबारा अर्ज करदा अल्लाह ताला तुहानू समझण दी तौफीक देवे ते फिर तुहानू ते मैनू ते अमल दी तौफीक देवे। वेखो ना फकीरां दीआं कैसीआं बातां ने। ओ जगा बाबा जी कोई तवीद लिख दिओ। बाबे आख्या की लिखना ओ जगा सस बड़ा लड़दी है कोई इंज दा तवीद लिखो कि झगड़ा मुक जाए। बाबा दो नंबर नहीं सी डब खड़ब्बा नहीं सी झूठा नहीं सी झूठे तवीद लिखने वाले भी तो हैं ना बोलो। वो एक बाबे को एक मुरीद चलिया गया ते पीर होरी तवीद लिख रहे सन। एक कहन लगे मेरी बीवी रुसी है तवीद लिख दिता। एक कहन लगे जी मैनू नज़र है तवीद लिख दिता। एक कहन लगे मेरा भरा लड़दा तवीद लिख दिता। सुन रहा मैं की पियाना बीबी आख्या बाबा जी कोई ऐसा तवीद लिख दियो मेरी सस लड़दी है वो मेरे नाल झगड़ा ना करे तो लड़ाई ना करे। अल्लाह दे उस कामल बंदे ने एक तवीद लिखिया ते लिखण तो बाद फरमान लगे लै मेरी धी जदों तेरी सस तेरे नाल लड़े ना इहनू इंज करके अपनी जाड़ दे थले रखना ते पूरी ताकत नाल जोर देना जिवें जिवें वह लड़दी जाए ना तुहे दे उत्ते जोर देना बस जिन्ना ताकत नाल जोर देवेगी इंशाअल्लाह उहदे दिल विच अल्लाह तेरी मुहब्बत पा छड्डेगा। कोई त्रै चार दिन तो बाद ओही बीबी फिर आ गई। बाबा कह लग्या सुना मेरी बेटी की होया। हो सका बाबा जी तुसी कामल बंदे हो तवीज तुहाडा कामयाब हो गया है सस मेरी ने लड़ाई छड़ दित्ती है साडा झगड़ा मुक गया है। मुर्शद ने फरमाया बेटा मेरी तवीज विच कोई कमाल नहीं सी असल गल ए जदों ओ लड़दी सी तू जो मूँह अपनी बंद कर लिया जुबान बंद कर ली तवीज़ नू जार थले रख के अपनी जुबान नू कंट्रोल विच कर लिया तो लड़ाई तो अग पे मुक गई। जदों एक पासों गल शुरू होई है दूजा जवाब ही ना देवे तो झगड़ा मुक गया। मौला अली फरमांदे ने जदों तैनू गल करन दा मौका मिले अपनी जुबान नू काबू विच रखो। कितनियां गल्लां हो गईयां एक बारी मैनू सुनाओ। नंबर एक अल्लाह की इबादत करो तो दिल नू काबू विच रखो। अगर तुसी तवज्जो नाल मेरी तकरीर सुन लो ना एडी सौखी हुंदी है भई अगला जलसा तुसी खुद पढ़ सकते हो ये सिर्फ तुसी तवज्जो नहीं करते तुसी तवज्जो करो अगले जलसे दे मौलवी डोगर नू सद्दण दी लोड़ नहीं तुसी आप तकरीर कर सकते हो। आ हुण सारे नू याद हो गई है मैं आना पहला नंबर अल्लाह की इबादत कर तो दिल नू काबू विच रख। नंबर दो जदों गुफ्तगू का मौका मिले अपनी जुबान नू काबू विच रख। बंदे दा पुत्तर बन जो तेरे मुंह विच आंदा इंज ना कह जुबान नू काबू विच रख। तेरी जुबान कोलो कोई भी महफूज नहीं। कई बंदियां दा ते ऐसा झाका खुलिया है अपने बाप दे सामने जो दिल च आंदा बकी जांदे ने मां दे सामने बकी जांदे ने मुर्शद दे सामने बकी जांदे ने मस्जिद दे इमाम दे सामने बकी जांदे ने बाइज्जत आलमे दीन दी बारगाह विच बोलण दा पता नहीं की आखना है। ओए जुबान नू काबू विच रख ओए जुबान नू कंट्रोल विच रख अपनी जुबान नू काबू विच रख। ए उस हस्ती दा फरमान है जिन्हू सरकार ने फरमाया मैं इलम दा शहर हाँ ते अली उहदा दरवाजा है जेड़ा मुहम्मद दे इलम दे शहर दा दरवाजा है प्या फरमांदा जुबान नू काबू विच रखो। ये किन्नियां गल्लां हो गईयां जरा सारे आखो नहीं बोले तीन चार बंदे मैं ज़ियारत कर रहे हैं किन्नियां तो मौला अली सरकार फरमांदे नंबर तीन तैनू किसे घर बहन का मौका नसीब हो जाए किसे घर तू मेहमान बन जाए
किसी घर तेनू बहन का मौका मिल जाए, तू बैठा होवे किसी के घर, तो मौला अली शहनशाह विलायत आंदे ने फिर अपनी अख नू काबू विच रख। हाय हाय, मेरा अगर वस हो ना तो मैं हर जिले के मेन चौक में हजरत मौला अली का फरमान लिख दे। जिंदगी बदल जाती है बंदे दी यार, जिस नबी दे शगिरद दा फरमान इतना प्यारा है कि उहदे उत्ते अमल करो ते बंदे दी जिंदगी बदल जाती है, ते ज़हरा दे बाबे दे फरमान दा की मकाम होवेगा जेड़ा अल्लाह दे अमर तो बगैर अपनी पाक जुबान नू खोलदा ही नहीं सन। आया किसी के घर तेनू बहन का मौका नसीब हो फिर कि शहू काबू रखना है, जरा उची आखो। लफ्ज़ सुनिया ना भी फलाने बंदे ने दरिया बंद कर दिता कि कुछ च लो जी, मेरी साइया का एक फरमान सुनो। सरकार को पूछा गया मरद का ईमान, फरमाया अख विच, औरत का ईमान, सरकार आंदे जुबान विच। जेड़ी औरत हर गैर मर्द नाल बोल दी है ते गल्ला बाता कर दी है ईमानों वेली है, जेड़ा मर्द चोरां दी तरह सज्जे खब्बे वेंद है ईमानों वेल है। मर्द दा कम है अपनी अख ते काबू रख। बुजुर्ग आंदे ने अज तू अपनी अख नू कंट्रोल विच रख, किसे दी इज्जत नू वेख के अपनियां नजरां चुका लै ते अपने बूहे खुले छड़ के सौ जा, तेरी इज्जत दा पैरा आसमाना तो रब दे फरिश्ते आप देणगे इंशाअल्लाह। मैं इत्थे एक गल सुनावां ते फिर चौथा नंबर पेश करां। हातम ताई दी बेटी कैदी हो के सरकार दी पाक बारगाह विच हाजिर होई सी, यानी जंग फतह होया सी ते कैदी हो गई सन ते सरकार दी बारगाह विच पेश कीता गया। मेरे आका दी पाक निगाह पई ते हजूर फरमाया सल्लल्लाहो अलैहि वालेही वसल्लम, साइया फरमाया प्यारे उमर बेटी के सर पे दुपट्टा दो। जदों आका दी बारगाह चाई ते दुपट्टे दा एक वाल लंगा सी, सरकार आखिया बेटी के सर पे दुपट्टा दो ते हजरत फरूक आज़म अर्ज कीती या हजरत जंग है ते जंग विच काफर भी मुसलमाना दियां धीआं पैणा कैदी कर देन ते जंग दे विच अल्लाह सानू फतह दित्ती है, तुहाडी निगाह है शफकत दा सदका, एक काफर दी कुड़ी है ते असीं कैदी करके जनाब दी बारगाह चलाए आए हां। पूरी दुनिया के खतीबा दियां तकरीरां एक पल्ले विच रख ते मेरे सरकार दा एक जुमला एक पल्ले विच रख ते फिर अपने दिल कोलों पुछ के की आखिया साइया, फरमाया प्यारे उमर ती ती हुंदी ए भावे काफर दी होवे भावे मुसलमान दी होवे। मेरा नबी काफर दी धी दे सिर ते दुपट्टा देवे ते तू गली विच इस नीयत नाल खड़ा होवे भी इत्थे फलाने की धी भैन गुजरेगी तो मैं मोबाइल के गाने की आवाज उची करांगा, तेरे जिहा कोई कमीना भी अल्लाह की कायनात है? ओए तेरे जिहा जलील भी कोई अल्लाह की कायनात विच है? अपनी निगाह नू काबू विच रख, जे चाहना तेरी इज्जत वाले पासे कोई बंदा गलत निगाह ना वेखे, इहदा पहला ते आखरी कोई तरीका है, तू दूजे की इज्जत वेख के निगाहां झुका जा, तेरी इज्जत महफूज रहेगी, ये पाक हस्ती दी जमानत है। गल अजे इत्थे मुकी नहीं, साइया ने उस बच्ची दे सिर ते चादर दिती, सरकार ने चादर दिती, मेरा नबी चादर देन वाला है, हजूर ने की दिती बोलो चादर दे के, ते साइया फरमाया कि बेटा ये मेरे गुलाम तेनू कैदी करके लै आए ने, यह जंग है, जंगा दे अंदर मुसलमाना दियां बेटियां कुफार भी कैदी कर देन, बेटा अगर मेरे को रहना चाहे ती अपनी रजा दस, वापस जाना चाहे छोड़न वास्ते तैयार हाँ। उस आखिया हजरत मैं वापस जाना है, सरकार ने अपने असहाब की ड्यूटी लाई। एक कुछ दिहाड़ियां तो बाद सफर करदियां करदियां जदों उत्थे पहुंचे ना ते कुंडी खड़काई, अद्दी बिन हातिम, हातिम दे बेटे ने दरवाजा खोलिया, वेखिया भैन गैर मार मारल खलोती है, सारे जिस्म का खून कट्ठा होके अख विच आ गया ते भैन नाले सवाल कीता, जरा सुनना। कहन लग्या भैन ये दस मुसलमाना दे नबी नू कैसा पाया,
दौड़ के अगे वधी कहन लगी वीरा खबरदार मूँह विचो कोई गलत लफज ना कढ पवी तू मेरा सका भरा है तू भी मेरी इज्जत की इन्नी हिफाजत नहीं कर सकता जिनी हुसैन दे पाक नाने ने मेरी इज्जत की हिफाजत की है। कह लग्या चलो ये दस ये जड़े नबी दे असहाब ने तेनू छोड़न वास्ते आए न इन्हां दा किरदार कैसा है। कह लगी मैं काफ़ी सफ़र इन्हां दे नाल कीता है इन्हां मेरा चेहरा नहीं वेखिया ते मैं इन्हां दा चेहरा नहीं वेखिया सारा गुस्सा ठंडा हो गया। कह लग्या जदों मुसलमाना दा नबी एडा प्यारा सी उहदे मनण वाले एडे प्यारे सन कलमा पढ़ के मुसलमान क्यों नहीं होई। कह लगी दिल ते चाहुंदा सी कि मुसलमान हो जावां फिर ख्याल आंदा सी कि भरा जहनमी होके ना मर जाए तैनू लैन आई हाँ आ दोवें भैन भरा रल के नबी दे कदमां नू चुम के जन्नत दियां बहारां ना लुट लईए। आए हाय करो नंबर एक इबादत करो ते दिल नू नंबर दो गल करन दा मौका मिले ते जुबान नू ते नंबर त्रै किसे दे घर बहन दा मौका मिले ते अख नू काबू विच रखो। मौला अली शहनशाह विलायत फरमांदे ने तेरे सामने दस्तरखान लग जाए ते लंगर शरीफ आ जाए। पहला नंबर ते मैं अपील करना चाहना किबला दी मौजूदगी च कि लंगर ते ऐसा करना ही हुंदा है। एक घरां विच भी इस गल नू आम करो मां तो पुछो कि मां जी लंगर शरीफ तैयार हो गया। साडे बंदे आंदे ने टुक पक गया ओ अल्लाह दे बंदे आए ना आख्या कर मां तो पुछ मां जी लंगर शरीफ तैयार हो गया है। बेटी तो पुछ बेटा लंगर शरीफ तैयार हो गया है। भैन तो पुछ भैन जी लंगर शरीफ तैयार हो गया है। बच्चिया दी मां कोलो पुछ करमा वाली है लंगर शरीफ तैयार हो गया है। अज तो बाद वादा करो मेरे नाल हाथ खड़े नहीं कराने के जदों भी करना है लंगर शरीफ ये आखना है कि लंगर शरीफ तैयार हो गया है क्योंकि साडे बाल पलदे ही सरकार दे लंगर ते ने। कोई पुराना आवे तो उहदे कोल भी ये पुछा करो भाई जी लंगर शरीफ करना ही इहनू आम करो इस गल नूं लंगर शरीफ वाली नूं। खैर मैं गल करीब करा साईं आंदे ने कि तेरे सामने दस्तरखान लग जाए तो खाना लग जाए तो हुण तैनू घर वाला आखे लै भी बिस्मिल्ला कर। मौला अली शहनशाह विलायत आंदे ने तैनू जदों लंगर दा खाण दा मौका मिले ना फिर अपने हाथ नू भी बोली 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 जरा हाथ नू भी काबू च रख। मेरे वाल वेखना हाथ नू भी काबू च रखे दा ये मतलब नहीं भी लंगर खाना नहीं जिवें जुबान दा मतलब नहीं गल ही नहीं करनी गल करनी है लेकिन अदब नाल लंगर खाना इंसाना की तरह। फरमाया फिर अपने हाथ नू काबू विच रख